सो हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मेरे प्यारे बच्चों, माय स्वीट स्वीट रैबिट्स, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? माय डियर स्टूडेंट्स, माय डियर फ्रेंड्स, मेरे बच्चों, यू नो वेरी वेल, एवरी सक्सेसफुल पर्सन हैज अ पेनफुल स्टोरी एंड एवरी पेनफुल स्टोरी हैज अ सक्सेसफुल एंडिंग। सो एक्सेप्ट द पेन and get ready for the success. What does it mean? बिना तकलीफ सहे हुए, कहते हैं बिना गहरे पानी में बैठे आपको मोती नहीं मिलेगा, बिना तकलीफ को सहे हुए आपको माउंट एवरेस्ट का शिखर यानी सफलता प्राप्त नहीं होने वाली। तो सफलता प्राप्त करनी है तो बच्चों अपने आप को अनुभव की आग में तपा लो और फिर देखो कि आपकी मेहनत क्या रंग लाएगी। तो मेहनत से मत डरो, मेहनत करते जाओ बिना फल की इच्छा किए और धीरे धीरे आप सक्सेस के टॉप पर पहुंच जाओगे। तो माय डियर स्टूडेंट्स, टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट द न्यू चैप्टर दैट इज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, EMI। टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट EMI, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, दैट यू हैव ऑलरेडी स्टडीड इन क्लास 10th ऑल्सो। जस्ट बिफोर दिस यूनिट वी हैव डिस्कस्ड इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, करेंट एंड मैग्नेटिज्म, दे आर वेरी वेल डिफाइंड। फर्स्ट, वॉट इज चार्ज अराउंड द चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड, विद द इलेक्ट्रिक फील्ड वी कैन मूव द चार्जेस एंड करेंट जनरेट्स, एंड वेन करेंट इज देयर in a conductor, then around the conductor a magnetic field sets up. It means moving charges produces magnetic field. Moving charges, agar charge rest mein hai to nahi, moving charges produces magnetic field. So there is a question in our mind or scientist ke mind mein aaya ki if moving charges they produce, that is current produce magnetism, so can a moving magnet also produce electricity? Is nature persists a symmetrical relationship between electricity and magnetism? And our answer is yes. Yes, we can produce electricity with the help of magnetism, moving magnet. Faraday, that is Michael Faraday and Joseph Henry in 1830, actually Michael Faraday, he was in UK and Joseph Henry, he was in USA, अलग अलग जगह। कई बार होता है ना कि दो लोगों ने एक सपना देखा और एक जैसा सपना देखा, होता है ऐसा, पिक्चर्स में तो बहुत होता है, पर यहाँ पर कैसे हुआ देखिए। The same experiment was performed by Faraday and Joseph Henry in different places in UK and USA, just to prove that we can produce induced current with the help of change in magnetic field, that is electromagnetic induction. Kaise? What is electromagnetic induction? Electromagnetic induction ki definition generally they ask in the examination. Electromagnetic induction means it is the phenomena, I am writing, it is the phenomenon, स्पेलिंग गलत हो सकती है, आप ठीक कर लें, इज अ फिनोमिनन ऑफ प्रोड्यूसिंग और जनरेटिंग इंड्यूस करेंट इन ए कंडक्टर when magnetic field associated with conductor changes। थोड़ा सा बड़ी डेफिनेशन लग रही होगी आपको, यार ये पता नहीं, तो बहुत बड़ी डेफिनेशन दे दी, तो मैं तो छोटा भी करूँगा, डोंट वरी। फिर भी
It is a phenomena of producing or generating induced current in a conductor when magnetic field associated with conductor or circuit or coil bhi keh sakte ho changes. Okay, or the method of inducing EMF and induced current in a conductor due to the change in magnetic field is known as electromagnetic induction. Ye zyada achhi hai, fir se suno. It is the phenomena of inducing EMF and current in a conductor or a coil due to the change in magnetic field associated with conductor is called electromagnetic induction. Ek aur definition hoti hai. When the position, orientation or strength of magnetic field associated with a conductor varies or changes, then an induced EMF and hence an induced current produced in the conductor or coil. This is called electromagnetic induction. And if circuit is closed, then a current also develops that is known as induced current. So Faraday and Henry, they performed number of experiments. And the first experiment was like this. They have taken a coil here. And here there is a galvanometer. Galvanometer, you know very well. A galvanometer is used to give you the reflection when current flowing through the circuit. Okay. So this is the experiment number one. And in the experiment number one, current induced by magnet. तो मैग्नेट ले लिया हमने, कैसा मैग्नेट लिया देखो, मैं आपको दिखाता भी हूँ, आपने देखा भी हुआ. दिस इज ए गैल्वेनोमीटर एंड मैंने एक वायर बना दिए कॉपर वायर एंड दिस इज ए बार मैग्नेट. व्हेन बार मैग्नेट इज मूविंग, ये थोड़ा एक्चुअली स्ट्रांग नहीं है, ख़त्म हो गई है मैग्नेटिक फील्ड, बहुत कम है इसकी. सो व्हेन इट मूव इनसाइड द कॉइल, ये कॉइल के अंदर ऐसे मैं मूव करवाऊंगा, then you will find a reflection in the galvanometer, this galvanometer. And when you find, suppose you are finding a reflection in the galvanometer, this is our bar magnet, north pole and south pole, and you know very well the magnetic field lines, they are coming from north and terminates into south pole. So from here lines, they are coming now, ye lines are coming, correct? And due to that we will get current like this. It means galvanometer deflection is here anti-clockwise. Anti-clockwise kyunki north aa raha hai, anti-clock hi banta hai. Uska bhi reason kya hai main aapko bataunga ki aisa kyon hota hai. Okay, this is induced current. So when Faraday and Joseph, they take a coil connected, the two ends of the coil with a galvanometer, and when a magnet, bar magnet, is moving towards or away from the coil, then in the galvanometer there will be deflection. Suppose this is stationary, it means magnet is stationary, and if coil is moving towards or away, again there will be deflection. It means relative motion is here, and this is the now necessary condition here. Afterwards, they change their mind, yes, with the experiment. So here, they produce current, induced current with the help of the motion of the magnet towards the coil or away from the coil. Ye experiment karne ke baad, Faraday, he moved to the scientists, different scientists in a conference, he told that this is my experiment and I produce current in the galvanometer with the moving magnet. So sab hasne lage, are Faraday isse kya hua, isse kya fayda hoga, bole what is the use of it. And you know very well, when we are doing anything which is different, to sab hame niche girane ki koshish karte hain. Aap kuch naya karte hain to kehte honge log, are isse kya hone wala,
कुछ नहीं होगा। जस्ट लाइक मुझे बहुत सारे टीचर्स कहते हैं कि अरे व्हाई आर मेकिंग वीडियोज यार, नंबर ऑफ वीडियोज आर अवेलेबल ऑन द यूट्यूब, बट आई एम मेकिंग वीडियो फॉर माई सेल्फ सेटिस्फेक्शन एंड एटलीस्ट आई थिंक माई स्टूडेंट्स दे आर गोइंग टू चेक इट एंड सी इट, और उन्हें शायद इससे कुछ मिले, और अगर एक भी स्टूडेंट को मेरी वीडियो से कुछ मिलता है तो बस आई एम सक्सेसफुल। तो आपको रुकना नहीं चाहिए, आपको आगे बढ़ते रहना चाहिए। फैराडे ने जवाब दिया कि वट इज़ द यूज ऑफ इट, ही टोल्ड दैट वट इज़ द यूज ऑफ ए न्यू बॉर्न बेबी, अरे कोई बच्चा अभी पैदा हुआ है तो वो आगे चल के वर्कर बनेगा, कलेक्टर बनेगा, प्राइम मिनिस्टर बनेगा, मोदी जी बनेगा, ट्रम्प बनेगा, क्या बनेगा, नोबडी नोस। इसलिए आप मेरे इस डिवाइस का, मेरे इस फिनोमिना का फ्यूचर नहीं प्रिडिक्ट कर सकते। ही वॉज करेक्ट, उसने ही वॉज फोर्सी टू सी द फ्यूचर, कितना बढ़िया फ्यूचर देखा उसने। नाउ यू नो वेरी वेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन इज द बेसिस एंड थ्योरी बिहाइंड जनरेटर्स, ट्रांसफार्मर्स, ऑसिलेटर सर्किट्स, डायनामोज एक्सेट्रा। कैन यू इमेजिन लाइफ विदाउट इलेक्ट्रिसिटी टूडे? नो, एंड दैट इलेक्ट्रिसिटी वी आर गेटिंग ओनली विथ दिस फैराडे एक्सपेरिमेंट। विथ फैराडे एक्सपेरिमेंट दिस थ्योरी वॉज टेकन बाय निकोला टेस्ला फ्रॉम यूगोस्लाविया एंड ही कंस्ट्रक्ट एन ए सी जनरेटर बनाया उसने, एंड दैट ए सी जनरेटर गिविंग अस लाइट टूडे। तो देखिए आप कितनी बड़ी बात की उसकी। सो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट, इन एक्सपेरिमेंट नंबर वन फैराडे एंड जोसेफ, दोनों की बात करूँगा, हेनरी की भी, दे इंड्यूस करेंट बाय मैग्नेट। देन इन एक्सपेरिमेंट नंबर टू they induce current, current से भी current प्रोड्यूस करी उन्होंने। तो करेंट से करेंट कैसे प्रोड्यूस करी, देखिए मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा इधर खटका देता हूँ इसको, ये देखिए, अगेन वन कॉइल इज हियर एंड द एंड्स ऑफ द कॉइल आर कनेक्टेड विथ ए गैल्वेनोमीटर, बच्चों करेक्ट। हियर वन मोर कॉइल इज हियर, सपोज दिस इज सी डैश एंड दिस इज सी कॉइल, ओके, दिस इज ऑल्सो सी, एंड द एंड्स ऑफ दिस कॉइल आर कनेक्टेड विथ ए बैटरी। सो करेंट फ्लोइंग थ्रू लाइक दिस, व्हेन करेंट फ्लोइंग इन द कॉइल सी डैश, नाउ व्हाट हैपेंस, आप खुद बताइए क्या होगा बच्चों, क्या होगा, अरे यार मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा इसके अंदर, एंड सो मैग्नेटिक फील्ड इज एसोसिएटेड विद दिस कॉइल, एंड इन दिस कॉइल अगेन ए करेंट डेवलप्स, कम व्हेन दिस कॉइल मूव टूवर्ड्स दिस कॉइल, और दिस कॉइल मूव टूवर्ड्स दिस कॉइल, और अवे। ये भी किया उन्होंने कि व्हाट दे डिड, they have taken one coil C, another coil C dash, in coil C dash current starts flowing, but they will not get any current here till there is a movement between these two coils. जब तक इनमें coil में movement नहीं होगा, एक इधर से आई, एक इधर से आई, या एक move कर रही है, ये move कर रही है, और they are moving away, और one is moving away, one is stationary. It means one coil should be moved. So here this is induction of current by current itself. Then they perform experiment number 3. Dekho experiment number 3 bhi kya hoga. Now induce current, ye bahut shandar hai dekhiye. Induce current by changing स्ट्रेंथ ऑफ करेंट। अब उन्होंने स्ट्रेंथ ऑफ करेंट चेंज की, कैसे चेंज की ये भी बता रहा हूँ आपको। एक्चुअली द डायग्राम इज सेम, ओनली
some difference is here of key only. This is galvanometer again, and coil C, and there is another coil, the axis is Onuki. And in this coil, they connected tapping key first, tapping key KT, and in stand. Correct? This is coil C dash. तो आप कहोगे सर सेम तो है. अरे सेम है, पर अब मैं क्या करूंगा, जस्ट सी व्हाट फैराडे एंड हेनरी जोसेफ डिड. व्हेन दे क्लोज द की दे फाइंड मोमेंटरीली डिफ्लेक्शन इन द गैल्वेनोमीटर. मोमेंटरीली, ओनली मोमेंटरीली. एंड व्हेन दे रिलीज इट देन अगेन दे फाइंड डिफ्लेक्शन बट इन द अपोजिट डायरेक्शन. And that deflection becomes zero just after a fraction of second. It means now there is no relative motion between the two coils, no relative motion. It means Faraday suggested and told that relative motion or the motion between the two coils or a magnet or a coil is not an absolute requirement. ये कोई absolute requirement नहीं है कि रिलेटिव मोशन होना चाहिए. यू कैन ऑल्सो चेंज द स्ट्रेंथ ऑफ करेंट. तो स्ट्रेंथ ऑफ करेंट हाउ चेंज, लुक व्हेन ही इज ऑन, नाउ करेंट इंक्रीजेस फ्रॉम जीरो टू मैक्सिमम. इट मीन्स देयर इज ए ग्रोथ ऑफ करेंट. क्या होगा मैं आपको बताता हूँ. व्हेन करेंट फ्लोस थ्रू द कॉइल देन व्हाट हैपेंस, ए मैग्नेटिक फील्ड. देखिए I अभी जीरो था एंड नाउ you know very well magnetic field is also zero, correct hai na, and now as it grows current increases and magnetic field also increases, and when current is maximum now magnetic field is also maximum, and between this time when current going from zero to maximum deflection is there. Tab tak hi rahega. जैसे ही करंट मैक्सिमम हुई डिफ्लेक्शन बिकम्स जीरो. ये क्यों हुआ ये बताऊंगा आपको. नाउ अगेन वी स्विच ऑफ, हमने स्विच ऑफ कर दिया. नाउ व्हेन वी स्विच ऑफ, नाउ व्हाट हैपेंस, नाउ करंट डीके, करंट डीके होगी. डीके मींस नाउ करंट डीके फ्रॉम मैक्सिमम टू जीरो. सो नाउ मैग्नेटिक फील्ड इज ऑल्सो डिक्रीजेस फ्रॉम मैक्सिमम टू जीरो. And again there will be a deflection but in the opposite direction. Remember, deflection is only for a fraction of a second. मैंने और सोचा इस बारे में तो मैंने इसमें चेंज करने की कोशिश की. मैंने क्या चेंज किया आप देखना. मैंने यहाँ से की हटा दी एंड मैंने एक एसी सोर्स लगा दिया. क्या की लगा भी दी, चलो एसी सोर्स है. एसी सोर्स मीन्स उस फ्रिक्वेंसी कंटिन्यूसली चेंजिंग, डायरेक्शन ऑल्सो चेंजेस. नाउ वेन के इज क्लोज, करेंट क्लोज एंड वी विल गेट डिफ्लेक्शन इन द गैल्वेनोमीटर कंटिन्यूसली एंड द पॉइंटर फ्लक्चुएट्स लाइक दिस. बिकॉज वेन करेंट इज मैक्सिमम जीरो टू मैक्सिमम इधर आ गया, एंड वेन मैक्सिमम टू जीरो इधर. But current continuously changes and so magnetic field also continuously changes. So ये चलता जाएगा ऐसे. But for that you have to take this galvanometer AC. Or you can take one more thing. Here in place of galvanometer you can take AC ammeter. आप AC ammeter या milli ammeter ले लो. मैंने करके देखा है experiment. बिल्कुल कंटिन्यूअसली आई विल फाइंड द फ्रीक्वेंसी. ओके, सो थ्री एक्सपेरिमेंट्स आर देयर ना. नाउ ऑन द बेसिस ऑफ थ्री एक्सपेरिमेंट व्हाट वी लर्न, हमने सीखा क्या इससे. देखिए नंबर वन, फ्रॉम एक्सपेरिमेंट नंबर वन इट वॉज क्लियर दैट व्हेन देयर इज अ रिलेटिव मोशन बिटवीन ए मैग्नेटिक फील्ड एंड ए कॉइल देन देयर इज ए जनरेशन ऑफ इंड्यूस्ड करेंट. तो ऐसा हो क्या रहा है मैं बताता हूँ. When magnet is moving towards the coil or away from the coil, then number of magnetic field lines associated with the coil changes. It means
There is a change in बड़ी बढ़िया क्वांटिटी है मैग्नेटिक फ्लक्स. देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स सेम एज इलेक्ट्रिक फ्लक्स. यू नो इलेक्ट्रिक फ्लक्स द नंबर ऑफ मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन्स क्रॉसिंग ए सर्फेस नॉर्मली इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फ्लक्स. सिमिलरली द नंबर ऑफ टोटल नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स क्रॉसिंग ए सर्फेस नॉर्मली इज कॉल्ड मैग्नेटिक फ्लक्स. एंड वैन मैग्नेटिक फ्लक्स चेंजेज when magnetic flux associated with a conductor changes then only there will be induced emf and induced current. wahi to hua. if magnet stops current zero, if coil stops current zero, but if there is a motion between anyone, motion of anyone either two or anyone, या तो दोनों मूव कर जाओ या एक, यू विल गेट बिकॉज देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स. हियर ऑल्सो लुक व्हेन वी आर मूविंग क्वाइल टुवर्ड्स करंट कैरिंग क्वाइल टुवर्ड्स अनदर क्वाइल देन ओनली देयर विल बी ए इंड्यूस करंट बिकॉज मैग्नेटिक फील्ड लाइंस एसोसिएटेड विद द क्वाइल चेंजेस. अब आप कहोगे सर यहां तो ऐसा हुआ ही, अरे यहां हो रहा है ना. Because when magnetic field changes grow from zero to maximum, there is a change in magnetic field. तो पहले इससे कम magnetic field lines निकली, फिर ज़्यादा निकली, फिर और ज़्यादा निकली, और जैसे ही मैक्सिमम हो गई, now magnetic flux is constant. And when magnetic flux is constant, now no induction, no current. तो ये देखिए यहाँ से ये magnetic field lines जा रही है, ये देखिए. बुक में देखेंगे तो बड़े सुंदर डायग्राम दिखेंगे आप, मेरा इतना अच्छा नहीं है. It means presence of magnetic flux is सिर्फ magnetic flux present है इसका मतलब current आ जाएगी? No. Change in magnetic flux is very important because magnet is here. It means magnetic field lines are coming out, but there is no current here. If there is no movement, it means you have to change the magnetic flux. Here also we are changing magnetic flux. One more thing. If you inserted here a soft iron rod, ये this is a ferromagnetic material और ये बहुत जल्दी magnetize होता है. It means it can easily change the magnetic flux. So when we insert a soft iron rod between the center or axis of the two coils, then current here increases. It means more flux induce or associated with the another coil. तो मेरी बात ध्यान से सुनने वाला. ये मैग्नेटिक फ्लक्स का वीडियो मैं पहले ही डाल चुका हूँ. इट इज इन इलेक्ट्रोस्टैटिक की प्ले लिस्ट में है. इलेक्ट्रिक फ्लक्स एंड मैग्नेटिक फ्लक्स कंबाइंडली है. तो ध्यान से सुनिए बात. वेन एवर देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड विद एनी कंडक्टर और क्वाइल और सर्किट देन ओनली देयर विल बी, वैसे सर्किट नहीं बोलना चाहिए क्योंकि क्वाइल तो होनी चाहिए ना, क्वाइल और कंडक्टर, देन देयर विल बी इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट. ये सिखाया फैराडे इतने एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद. आप भी कर सकते हैं. एक और एक्सपेरिमेंट है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है डायग्राम, वो मैं आपको लेंज लॉ में बताऊंगा अभी जब लेंज लॉ की डायरेक्शन होगी तब. ऑन द बेसिस ऑफ ऑल दीज थ्री एक्सपेरिमेंट्स फैराडे formulated his laws of electromagnetic induction. फैराडे जी ने क्या किया, उसने electromagnetic induction के laws बना दिए कि ये laws है मेरे. देखिए and there are two laws of electromagnetic inductions. So laws of electromagnetic इंडक्शन, और चलो फैराडेज कर देते हैं, फैराडेज लॉज. सो फर्स्ट मैंने आपको ईएमआई बताया डेफिनेशन, एंड नाउ आई एम गिविंग एक्सपेरिमेंट्स बताए मैंने 1, 2, 3 एंड देन आई एम गिविंग यू लॉज ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, और फिर आपको डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करेंट बताऊंगा. क्या बताऊंगा मैं, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट. ओके
So, on the basis of Faraday and Joseph Henry, Faraday and Henry, they formulated two laws of electromagnetic induction. The first law, whenever there is a change in magnetic flux, associated with a coil or conductor changes, then an induced EMF enhanced and induced current is produced in the coil and this induced current lasts till the change in magnetic flux continues. बड़ी लंबी लाइन लिख दी मैंने, आप कहोगे यार ये तो बहुत लंबी है, लंबी नहीं है, देखो. Whenever there is a change in magnetic flux associated with a coil or conductor, फिर चेंज लिख दिया. Whenever there is a change in magnetic flux associated with a coil or conductor, then an induced, ये साथ में, induced EMF and hence an induced current is produced in the coil and this induced current lasts till the change in magnetic flux continues. कितनी बढ़िया बात बोली उसने. आपको याद है ना कि when we are moving magnet towards the coil, then associated here induced current and induced EMF. और अगर ये rest में आ जाए तो current खत्म हो जाएगी, क्योंकि flux सब change in flux नहीं associated, flux is associated. तो ये आप याद रखिए, दिस इज एक्चुअली द डेफिनेशन ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन. और ये पूछा जाता है एग्जाम में, मैं आपको बताता जा रहा हूँ कि ये जो ये पूछा जाता है, डेफिनेशन, लॉज एंड डायरेक्शन, एक्सपेरिमेंट्स जनरली नहीं पूछे जाते. ओके, अगेन द फर्स्ट, देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स एसोसिएटेड विद द कॉइल, देन ओनली देयर विल बी अ इंड्यूस्ड ईएमएफ एंड इंड्यूस्ड करेंट. पहले ईएमएफ आएगा और फिर करंट. इफ सर्किट इज क्लोज देन करंट इज देयर. नाउ द अनदर फिजिसिस्ट आस्क, यार फैराडे कितना इतना कितना ईएमएफ डेवलप होगा यार, ये तो बता दो, क्योंकि हमने एक चीज और नोटिस की थी, अगर ये ज्यादा रेट से जाए, ज्यादा स्पीड से मूव करे, तो मैग्नेट इलेक्ट्रिक करंट जो जनरेट होगी उसकी स्ट्रेंथ ज्यादा होती है. इट मीन्स रेट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, कितनी जल्दी जल्दी कितनी फास्ट आप मूव कर रहे हैं, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो विद द हेल्प ऑफ दैट उसने एक चीज दी थी, तो मैं उसको कैसे याद रखता हूँ, ये देखो, ई प्रोपोर्शनल माइनस डी फाई बी बाई डी टी. फाई भी आपको याद है ना, मैग्नेटिक फ्लक्स, एंड व्हेन डी इज एसोसिएटेड विथ एनीथिंग देन डी वाई बाई डी टी मीन्स रेट ऑफ चेंज. इट मीन्स induced EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux associated with the coil. So mathematical, if you know, you can easily write. So second kya hai? It states that the magnitude of induced EMF is directly proportional to the
rate of change of magnetic flux associated with coil. Associated with coil or conductor भी लिख सकते हैं. Okay? फिर से देखिए आप. The magnitude of induced EMF is directly proportional to the rate of change of magnetic flux associated with the coil. The भी लिख सकते हैं आप. With the coil. तो मैथमेटिकली क्या होगा? ऊपर वाला मिटा देता हूँ, थोड़ी जगह हो जाएगी. So mathematically E directly proportional. Mathematically E directly proportional d phi dy dt. And if you have to eliminate proportional, you have to write equal to, but for equal to you have to write one constant. So E equal to k d phi dy dt. And also we are writing minus. Why we are writing? अभी बताता हूँ. Now, from mathematical calculations, ये mathematical calculations we can do with the help of calculation only. K1 आ गया हमारा constant की value. अरे dimension में भी निकालते हैं ना, like that. So E equal to क्या हो गया formula? माइनस डी फाइव बी बाई डी टी. इसका और फार्मूला भी बता रहा हूँ. माइनस फाइव टू माइनस फाइव वन अपॉन टी टू माइनस टी वन. बहुत बढ़िया फार्मूला है. इट मीन्स इफ एट टाइम टी वन फ्लक्स इज फाइव वन एंड एट टाइम टी टू फ्लक्स इज फाइव टू, तो चेंज इन फ्लक्स इज फाइव टू माइनस फाइव वन अपॉन टी टू माइनस T1. एंड वन मोर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, क्योंकि हमारे खरगोशों के दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर अगर एक गाजर की जगह ज्यादा गाजर हो तो इट मीन्स इफ नंबर ऑफ टर्न्स आर मोर इन द कॉइल देन. वो भी होगा प्यारे बच्चों. फॉर एन टर्न्स इक्वल टू माइनस एन डी फाइव बी बाय डी टी और माइनस एन phi 2 minus phi 1 upon t 2 minus t 1. ये मेरा, this is my final formula. And negative sign indicates that, ये बहुत काम का है. Negative sign indicates that the induced EMF always opposes any change in magnetic flux. बहुत शानदार लाइन है बॉस, इसको ध्यान से समझना आप. Negative sign indicates that the induced EMF always opposes any change in magnetic flux. ये negative आ रहा है, यानी ये EMF जो है ये फ्लक्स का अपोज कर रहा है कि आप चेंज मत हो. दिस इज जस्ट एज द स्टोरी ऑफ शोले. एक शोले पिक्चर थी, किसी बच्चे ने शायद देखी हो. तो शोले में गब्बर सिंह था, अमजद खान, और उसमें धर्मेंद्र था जिसका नाम था वीरू हीरो, और धन्नो थी, नहीं बसंती, धन्नो तो उसकी घोड़ी थी, बसंती हेमा मालिनी थी हीरोइन. तो अब क्या होता है कि गब्बर सिंह के डाकू हेमा मालिनी को पकड़ कर ले जाते हैं, और पीछे पीछे धर्मेंद्र भी जाता है, उसको भी पकड़ के बांध देते हैं. अब गब्बर सिंह क्या कहता है बसंती को, कह रहा है हेमा मालिनी को, बसंती जब तक तेरे पैर चलेंगे, मतलब उसको डांस करने को बोलता है, उसको डांस देखने का शौक था, जब तक तेरे पैर चलेंगे इसकी सांस चलेगी. इसकी सांस चलेगी, ये हमारा धर्मेंद्र है वीरू, और ये है गब्बर सिंह, और ये कौन है हमारी हेमा मालिनी बसंती. ओके, तो पूरी पूरी डेफिनेशन आ जाएगी. गब्बर ने बोला
व्हेनेवर देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स, यानी जब तक तेरे पैर चलेंगे यानी चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स, इसकी सांस चलेगी, सांस मतलब इंड्यूस डीएनए, और जब तेरे पैर से रुकेंगे तो ये बंदूक चलेगी। और उसके अंदर फैराडे भी था, वो कौन था, वो उसका दोस्त था जिससे पूछते थे सांभा। सो गब्बर सिंह ने क्या कहा, फिर से सुनिएगा, व्हेनेवर देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स एन इंड्यूस्ड ईएमएफ एसोसिएटेड एंड दिस इंड्यूस्ड ईएमएफ लास्ट एज देयर इज अ चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स कंटिन्यूस, जब तक तेरे पैर चलेंगे इसकी सांस चलेगी, और तेरे पैर रुकेंगे तो इसकी सांस रुक जाएगी। और गब्बर सिंह को वीरू क्या बोलता है, बसंती इन कुत्तों के सामने मत नाचना, क्योंकि बसंती ये इंड्यूस्ड ईएमएफ है और वो अपोज कर रहा है चेंज इन फ्लक्स का। अरे भाई वो नहीं नाचेगी तो तू मर जाएगा, इतना मतलब क्या हुआ कि इंड्यूस्ड ईएमएफ तभी आएगा जब फ्लक्स चेंज होगा, और इंड्यूस्ड ईएमएफ उसी का अपोज कर रहा है। इंड्यूस्ड ईएमएफ ऑलवेज अपोजेज एनी चेंज इन द मैग्नेटिक फ्लक्स, एंड इफ मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज इज नॉट देयर, इंड्यूस्ड ईएमएफ इज ऑल्सो नॉट देयर। तो ये बड़ी अपोजिट बात हुई कि जिसकी थाली में खाया उसी में छेद कर रहे, पॉसिबल नहीं है, तो दोनों लॉज हो गए। एंड देन लोगों ने पूछा फैराडे से कि फैराडे जी डायरेक्शन तो बता दो करेंट की, तो उसने कहा बिल्कुल बताएंगे भाई डायरेक्शन ऑफ करेंट, एंड डायरेक्शन ऑफ करेंट वॉज गिवन बाय, उसी का एक दोस्त था सेम नेम, बहुत जगह हर जगह चला आता है वो भी न्यूटन की तरह, फ्लेमिंग। डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करेंट कैसे पता लगे, डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करेंट इट वॉज गिवन बाय टू लॉज, फर्स्ट फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल एंड सेकेंड लेंज लॉ। तो मैं फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल कर रहा हूँ, आप कहोगे लेफ्ट क्यों नहीं, अरे भाई करेंट जनरेट करना अच्छा काम है ना, तो जो अच्छा काम होता है उसको राइट हैंड बोलते हैं, फ्लेमिंग्स राइट हैंड रूल। तो मैं राइट हैंड बना रहा हूँ, तो थोड़ा मेरा डायग्राम बनाने का तरीका अच्छा नहीं है इतना, मुझे माफ़ कर दीजिएगा, फिर भी मैं थोड़ा तो बना ही दूँगा। ये एक और आगे लाइन, और यहाँ पर बाकी की दो उंगलियाँ छोटी छोटी, नहीं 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 वाह यार मैंने अच्छा बना दिया। ओके नाउ इफ यू स्ट्रेच फिंगर्स एंड थम लाइक दिस, अभी बताता हूँ आपको पूरा, देन ये ऑल आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर है, एंड इसे बोलते हैं एम बी आई, एम बी आई। अब एम बी आई कैसे बताएगा, सुन लीजिएगा, ये देखिए आपने स्ट्रेच किया ऐसे, ओके, इट स्टेट्स दैट व्हेन वी स्ट्रेच थम इंडेक्स फिंगर एंड मिडिल फिंगर परपेंडिकुलर टू ईच अदर, देन इफ थंब गिव्स द मोशन ऑफ द कंडक्टर क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, इंडेक्स फिंगर पॉइंट्स इन द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, देन डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करेंट इज गिवन बाय द सेंट्रल फिंगर मिडिल फिंगर, ये बताती है। तो मैं लिख नहीं रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ, और ये लिखना पड़ेगा आपको, फिर से बोल रहा हूँ आप सुन लें ध्यान से। It states that when thumb, index finger and middle finger are stretched of right hand, stretched mutually perpendicular to each other, then if thumb gives the direction of motion of conductor, index finger gives the direction of or pointed in the direction of applied external magnetic field, then सेंट्रल फिंगर और मिडिल फिंगर गिव्स द डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस करंट, इससे हम निकालते हैं हमेशा, और जनरेटर में यही लगता है, देखिए नॉर्थ टू साउथ, और उसके बाद ये डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ कंडक्टर दैट इज टर्बाइन, एंड देन दिस इज द डायरेक्शन ऑफ करेंट, ओके, देन सेकेंड लॉ इज ऑल्सो देयर। मुझे लगता है इतना काफी हो गया आपके लिए आज, कि आपको समझ में आया होगा, और इसका स्टेटमेंट एग्जाम में आता है भाई, फ्लेमिंग का ये आएगा है, दिस इज ऑल्सो फॉर 10th क्लास,
तो ये सब पूछा जाता है। तो प्यारे बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, कम पढ़ाया पर ठीक है। थैंक यू वेरी मच। सब्सक्राइब इट, शेयर इट, लाइक इट, कमेंट इट। अपने माता पिता से प्यार करो, ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए। कई बच्चे सिर्फ मोबाइल में उलझे रहते हैं, बाद में उन्हें समझ आता है कि हमें माता पिता से पूछना चाहिए था कि हमें क्या करना है जीवन में और क्या नहीं। आप उतने समझदार नहीं हो जितने आपके रिलेटिव्स, आपके माता पिता और टीचर्स हैं। आप उनसे पूछो हमें क्या करना है। ऑल द बेस्ट बच्चों, प्यारे खरगोशों, खुश रहो, खुश रहो, खुश रहो। थैंक यू।